Have you ever wondered why do we sneeze? Let me tell you in just 20 seconds. जब डस्ट, पोलन या छोटे जर्म्स हमारी नोज़ के अंदर जाते हैं तो नोज़ इरिटेटेड हो जाती है। तुरंत एक मैसेज ब्रेन को जाता है, क्विक इसको बाहर निकालो। फिर ब्रेन एक पावरफुल रिएक्शन स्टार्ट करता है जिसे हम स्नीज यानी चीख कहते हैं। एक स्नीज की स्पीड लगभग 160 किलोमीटर पर आवर होती है। हाँ, इतनी फास्ट। तो स्नीज बेसिकली हमारे बॉडी का क्लीनिंग सिस्टम है जो नोज से डस्ट और जर्म्स को बाहर निकाल देता है। फॉलो फॉर मोर साइंस फैक्ट्स।